हाय फ्रेंड्स, आपने अगर वीडियो पे क्लिक किया है तो वीडियो को आखिरी तक देखिए। वीडियो में आगे काफी इंटरेस्टिंग चीजें होने वाली है। मैं आपको मोतीचूर के लड्डू बनाने की कुछ नए टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ और वीडियो में कुछ चैलेंजेस दिखाने वाली हूँ। सो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिए। चैनल में सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और लड्डू का। हे गाइस, वैशुस किचन में आपका स्वागत है। आज मैंने 2.5 किलो का मोतीचूर का लड्डू बनाने का चैलेंज लिया है, वो भी 5 मिनट में मुझे खत्म करके दिखाना है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनने वाला है। और अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइस, यहाँ पे मैंने 300 ग्राम बेसन लिया है। अच्छे से छान लेना है, छान के ही बेसन लीजिए गाइस। और यहाँ पे पानी डालना है और एक अच्छा घोल तैयार करना है। और ऐसे पाइपिंग बैग लेना है जो केक में अपन क्रीम भरते हैं, वो पाइपिंग बैग। तो गाइस, आपको यहाँ पे छोटा सा ही घोल करना है। का 5 रुपए में काम हो जाएगा गाइस। आपको बिल्कुल कोई झंझट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसे इसके बहुत सुंदर ऐसे मोती जैसे जैसे एक एक मोती गिर रहे, इस तरह से छोटे छोटे दाने गिरते हैं गाइस बूंदी के। बहुत ही प्यारे लगते हैं। देखिए मैं कैसे इसे पकड़ के रखी हूँ, बस थोड़ा हल्का हल्का प्रेस कर रही हूँ। बिल्कुल बहुत छोटे छोटे फूले फूले निकल रहे हैं। और गैस का फ्लेम बढ़ाई रखिए और बस वो बजने लगे तो उन्हें निकाल लीजिए। ज्यादा इन्हें ब्राउन भी नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं 1 kg का पाक बनाई हूँ और इस तरह से मैंने पाक बना लिया है। उसमें कलर डाला है, बस मैंने यहाँ पे बूंदी डाल दी है। फिर इसे अच्छे से मिलाना है, फिर ढक के इसे पकाना है 5-10 मिनट। फिर आधे घंटे के बाद इस तरह से लड्डू बनाना है। आप छोटे छोटे बनाइए, मेरा चैलेंज बड़ा है। तो मेरी यहाँ पे बूंदी 3 किलो बन गई थी गाइस। देखिए मैं बाजू में बूंदी निकाल के रखी हूँ ताकि बच्चे वगैरह आए तो मैं उन्हें दे सकूँ। तो गाइस देखिए, अपन पाइपिंग बैग में भी इतनी अच्छी मोतीचूर के लड्डू की बूंदी निकाल सकते हैं। बहुत ही यूनिक टेक्निक है गाइस। इस तरह से बनाकर देखिए, बहुत टेस्टी बनती है ये बूंदी। तो यहाँ पे देखिए 2.5 किलो का वेट निकल रहा है। तो गाइज मैंने यहाँ पे 2 चैलेंज लिया था नमकीन डिशेस का। अभी ये मेरा 3rd चैलेंज है मीठे डिश का। ये मैंने 2.5 किलो का मोतीचूर का लड्डू बनाया है। इसे 5 मिनट में मुझे खत्म करके दिखाना है, ये मेरा चैलेंज है। आइए देखते हैं अभी इसे मैं कंप्लीट कर पाती कि नहीं। तो चलो देखते हैं। तो यहाँ पे मेरा चैलेंज शुरू है फटाफट फिनिश करने का। अब मैं कर पाती कि नहीं देखते हैं। तो देखिए मैं मुट्ठी मुट्ठी भर भर के खा रही हूँ। अभी बस 80 मिनट बचा है मेरे। तो गाइज मेरे 5 मिनट कंप्लीट हो गए हैं। मैंने इसे कंप्लीट नहीं कर पाई ये चैलेंज। लगभग आधा लड्डू बच गया है मेरा। पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। बहुत मेहनत करी मैं ये लड्डू बनाने के लिए। मुझे हाथ में बनाते भी नहीं आ रहा था, पर मैंने बहुत कोशिश करी इसको राउंड शेप में लाने के लिए। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइए मैं अगला चैलेंज कौन से डिश का लूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।